हेलो दोस्तों, टेक टू में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है फहद। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको गाइड करूंगा 50 से 55,000 रुपीज़ के प्राइस बजट के अंदर पीसी बिल्ड करने में। हम जो पीसी बिल्ड करेंगे उसमें हम यूज़ करेंगे AMD की Ryzen 5 सीरीज़ का प्रोसेसर और AMD का ग्राफिक्स कार्ड प्रेजेंटली। दोस्तों चलिए वीडियो का आगाज करते हैं, लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने अपने चैनल टेक टू बूम को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लें और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस जल्दी से मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले हम प्रोसेसर को ले लेते हैं। तो प्रोसेसर में हम इस बिल्ड के अंदर यूज करेंगे AMD का Ryzen 2600 जो कि है 6 कोर्स और 12 थ्रेड का प्रोसेसर, और उसका पावर कंजम्पशन दोस्तों है 65 वॉट्स का। दोस्तों इस प्रोसेसर की जो बेस फ्रीक्वेंसी है वो 3.4 गीगाहर्ट्ज की, जिसको हम टर्बो बूस्ट कर सकते हैं अप टू 3.9 गीगाहर्ट्ज, और कई सिनेरियो में 4 गीगाहर्ट्ज तक भी ओवरक्लॉक कर सकते हैं इसे अच्छे आफ्टर मार्केट CPU कूलर के साथ में। और इसमें जो कैश मिल जाती है हमें वो टोटल L3 कैश 16 MB तक की मिल जाती है। दोस्तों ये प्रोसेसर काफी अच्छा है गेमिंग एज वेल एज लाइव स्ट्रीमिंग एज वेल एज प्रोडक्टिविटी के लिए। तो इस प्रोसेसर से आप कोई भी लेटेस्ट हैवी गेम्स हैं, जो भी लेटेस्ट गेम्स है उनको आराम से खेल सकते हैं। आप आराम से उनकी लाइव स्ट्रीम भी कर सकते हैं यूट्यूब वगैरह के ऊपर, और साथ ही साथ वीडियो एडिटिंग वगैरह भी बहुत ही ईजिली बहुत ही फ्लॉलेसली कर सकते हैं, चाहे वो फोटो एडिटिंग हो या वीडियो एडिटिंग हो या और भी कोई भी प्रोडक्टिविटी टास्क हो। और दोस्तों ये जो प्रोसेसर है ये हमें मिल जाता है लगभग 16,000 रुपए की कीमत के अंदर। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम ग्राफिक्स कार्ड की। तो दोस्तों ग्राफिक्स कार्ड इसमें मैंने लिया है AMD का RX 570 4GB का ग्राफिक्स कार्ड। दोस्तों ये बहुत ही पावरफुल ग्राफिक्स कार्ड है, क्योंकि ग्राफिक्स कार्ड की इस वक्त कीमतें जो है ज्यादातर अब डाउन हो गई हैं, जब से खास तौर पे NVIDIA की लेटेस्ट RTX और नई सीरीज GTX की आई है। तो AMD के ग्राफिक्स कार्ड की वैल्यू काफी ज्यादा डाउन हो गई है। तो इस वक्त AMD का RX 570 4GB वाला जो हमें मिल जाएगा 13,000 रुपये की कीमत में। ASUS का लें आप MSI का लें, दोनों में से किसी का भी ले लें और किसी ब्रांड का मिल रहा है आपको 13,200 रुपए तक का आराम से आपको अवेलेबल हो जाएगा ऑफलाइन मार्केट में एज वेल एज ऑनलाइन भी। तो इसकी हम प्राइस को कंसीडर कर लेते हैं 13,000 रुपए। और दोस्तों ये ग्राफिक्स कार्ड आपके जितने भी लेटेस्ट गेम्स है वो 50 to 60 FPS के ऊपर आसानी के साथ चला देगा 1080p रिजोल्यूशन के ऊपर। दोस्तों अब आते हैं रैम में। दोस्तों रैम के मामले में हम यूज करेंगे इसमें ADATA की XPG D40 सीरीज की रैम, जो कि एक RGB रैम है, 3000 मेगाहर्ट्ज की रैम, और टोटल रैम हम लेंगे 16GB की डुअल चैनल के अंदर। और ये रैम हमें दोस्तों मिल जाएगी लगभग 10,500 रुपए की कीमत के अंदर ऑफलाइन एज वेल एज ऑनलाइन भी। और ये काफी अच्छी रैम है, इनका मैंने रिव्यू भी करा है, आप आई बटन में साइड में जाके देख सकते हैं इनका, अगर आप रिव्यू देखना चाहते हैं। दोस्तों मदरबोर्ड की तरफ आते हैं। तो मदरबोर्ड के मामले में दोस्तों हम यूज करेंगे MSI का B450M Pro VDH V2 वर्जन मदरबोर्ड। दोस्तों ये मदरबोर्ड जो है काफी अच्छा मदरबोर्ड है, इसमें हमें 4 रैम की स्लॉट्स भी मिल जाती हैं, और ये जो है डुअल चैनल भी सपोर्ट करता है। तो जैसे कि हमारी डुअल चैनल भी इस मदरबोर्ड सपोर्ट होंगी, और काफी अच्छी इसमें IO वगैरह भी मिल जाती है। माइक्रो ATX फॉर्म फैक्टर है हालांकि, लेकिन बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देता है। और ये मदरबोर्ड दोस्तों हमें मार्केट में मिल जाएगा इजीली ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही जगह 6,500 रुपए के अंदर। दोस्तों ये तो हो गया मदरबोर्ड। अब बात कर लेते हैं पावर सप्लाई यूनिट की। तो पावर सप्लाई यूनिट हम इसमें यूज कर लेंगे वही कॉर्सर का फेमस VS450 वाट का पावर सप्लाई, जो कि हमें इजीली मिल जाता है ऑनलाइन एज वेल एज ऑफलाइन मार्केट में 2,400-2,300 रुपए तक का। तो हम इसकी प्राइस कंसीडर कर लेते हैं 2,400 रुपए। और ये पावर सप्लाई सफिशिएंट है इस प्रोसेसर को, इस ग्राफिक्स कार्ड को पावर देने के लिए इजीली। अगर आप चाहें और भी ज्यादा वॉट का ले सकते हैं, 500 या 550 वॉट का, लेकिन वही आपके 1,000 से 1,500 रुपए बजट और ज्यादा बढ़ जाएगा। तो अगर आप इतना ले सकते हो तो 500 या 550 वॉट की आप लेना, जैसे कॉर्सर VS 550 ले लेना, तो वो 32-3300 रुपीज तक की आएगी। अराउंड 1,000 रुपए ज्यादा देने पड़ेंगे आपको। 1,000 रुपए ज्यादा आप एक्स्ट्रा अफोर्ड कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। आप 550 वॉट्स की ले लीजिए, थोड़ा और फ्यूचर प्रूफिंग आएगी आपके लिए, वरना 450 वॉट की भी सफिशिएंट है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम हार्ड डिस्क की। तो हार्ड डिस्क दोस्तों हम इसमें यूज करेंगे 1 TB की WD की कैवर ब्लू हार्ड ड्राइव, जो कि आती है अराउंड 3,000 रुपए की। 1 TB की हमारी इसमें हो गई हार्ड ड्राइव। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इन सारे ही कंपोनेंट्स को मिला के जिसमें हम रखेंगे, यानी कैबिनेट की। तो कैबिनेट दोस्तों मैंने इसके अंदर चूज करा है ऑरस का लेटेस्ट कैबिनेट, जो कि AC300W.R2। ये कैबिनेट बहुत ही अच्छा कैबिनेट है दोस्तों। इसका भी अगर आप रिव्यू देखना चाहते हैं तो मैंने आई लिंक में इसका लिंक दे दिया है, और नीचे डिस्क्रिप्शन भी, वहां से आके आप देख सकते हैं। और पर्सनली मैं खुद ये कैबिनेट यूज कर रहा हूँ। पीछे आप साइड में देख सकते हैं यही कैबिनेट इस वक्त रखा हुआ है। तो ये बहुत ही अच्छा कैबिनेट है, और साइड से इसका ट्रांसपेरेंट पैनल भी हमें मिल जाता है इजीली। लेकिन उसके अलावा भी इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो और बहुत अच्छी है, आप रिव्यू में जाके इसको देख सकते हो। दोस्तों ये जो कैबिनेट है हमें मिल जाता है लगभग 4,500 रुपये की कीमत के अंदर ऑफलाइन मार्केट में। ऑनलाइन थोड़ा ये महंगा पड़ेगा, लगभग 400-500 रुपये महंगा, अराउंड 5,000 या 5,200 तक का पड़ेगा, क्योंकि ऑनलाइन जो शिपिंग चार्जेस हैं इसके वो ज्यादा पड़ जाते हैं इसके वेट की वजह से। लेकिन मैं इसको रिकमेंड करूंगा आप ऑफलाइन खरीदें तो आराम से आपको 4,500 रुपये तक का मिल जाएगा। तो दोस्तों ये सारे हो गए हमारे कंपोनेंट्स। अब इनको टोटल सम अप करें तो हमारा बजट आ जाता है लगभग 55,900 रुपीज़ का। तो हम राउंड फिगर में 56,000 रुपीज़ कह लेते हैं। तो दोस्तों इस बजट के अंदर ये जो आपका पीसी है, जितने भी सारे लेटेस्ट गेम्स हैं, आपके जितने भी प्रोडक्टिविटी टास्क हैं, ईजिली हैंडल कर लेगा। दोस्तों हालांकि क्योंकि राइजन की जो 3rd जनरेशन है वो भी आने वाली है,
तो अगर आप उसके लिए 1-2 महीना और वेट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको अभी पीसी बिल्ड करना है तो आप राइजन के इसी सेकंड जनरेशन की 2600 प्रोसेसर की भी आप बिल्ड आप आसानी से कर सकते हो। दोस्तों ये थी ओवरऑल पीसी बिल्ड लगभग 55,000 रुपए की राउंड फिगर बजट के अंदर। दोस्तों इसके अलावा भी आपको कोई सवाल हो बिल्ड से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर पूछ सकते हैं। और हमारे इस चैनल का फेसबुक ग्रुप भी है, वहां पे जाके अपने भी आप जो भी पोस्ट है, जो भी क्वेरी है पोस्ट कर सकते हैं, वहां पे डिस्कशन कर सकते हैं। और उस फेसबुक ग्रुप का लिंक मैंने नीचे ही डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के दे दिया है। दोस्तों वीडियो पसंद आई है उसे लाइक बटन दबा के लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दिए अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो इसे सब्सक्राइब बटन हिट करके सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन बटन दबा दिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ढेरों ऑसम टेक वीडियोस, अनबॉक्सिंग और रिव्यूज भी लेकर के आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, कीप स्माइलिंग, जय हिंद।